अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम अपने चैनल DGS द गेमिंग स्टोर पे आपके लिए लाए हैं थंडर थोर वाइट का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये थंडर थोर वाइट गेमिंग केसिंग देखने में इंतहाई खूबसूरत लग रही है। इसके अंदर इसका मॉडल है TGC A333W और ये एक मिड टावर केसिंग है और इसके ऊपर लिखा गया है AMD एंड इंटेल अप्रूव्ड। मीन के AMD एंड इंटेल के तमाम मदरबोर्ड्स जो हैं वो इसके साथ सपोर्ट हो सकते हैं। इसके अंदर आप एक यूनिक फीचर कुछ देखेंगे जो कि ये हैं कि इसका जो ग्लास पैनल है, ग्लास विंडो है, वो राइट साइड पे दी गई है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जबकि इसकी जो मेटेलिक प्लेट है वो लेफ़्ट साइड पे है। जबकि ऑर्डिनरी केसिंग के अंदर ये होता है कि आमतौर पे ग्लास जो है वो लेफ़्ट साइड पे होता है और उसकी जो मेटेलिक प्लेट होती है वो सॉलिड सरफेस राइट साइड पे होती है। इसके अंदर पहली यूनिक बात यह है कि ये टोटली ऑपोजिट है। दूसरी बात यह है कि इसकी लेफ़्ट साइड मेटल, फ्रंट मेटल और उसके ऊपर जो USB 3 है वो उसकी एक पोर्ट आपको मिल जाती है, USB 2 की 2 पोर्ट्स मिल जाती हैं और साथ ही इसके फ्रंट पे आपको HD ऑडियो की एक पोर्ट मिल जाती है। 3 RGB प्री इंस्टॉल्ड फ़ैन इसके अंदर ऑलरेडी होते हैं और 2 ऑप्शनल फ़ैन यहाँ पे आप लगा सकते हैं जो कि एक्स्ट्रा उसके लिए हैं। तो इसको फर्दर एनहांस करने के लिए वैसे तो ये खूबसूरत केसिंग है, काफ़ी फ्रंट पे मैश है जैसे कि आप देख रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। ये फ्रंट पे इसका एयर इनटेक जो है, एयर फ्लो बहुत अच्छा है और ये बहुत ज़्यादा एयर जो है वो इनटेक करता है, जिसकी वजह से सिस्टम का टेम्परेचर काफ़ी स्टेबल रहता है। इसके अंदर 2 हार्ड ड्राइव बेस हैं, मीन 2 हार्ड डिस्क आप लगा सकते हैं, 2 SSDs लग सकती हैं। फुल ATX पावर सप्लाई को ये सपोर्ट करती है केसिंग। 7 एक्सपेंशन स्लॉट्स हैं इसके अंदर और अप टू 10 RGB फैंस आप इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें से 3 जो हैं वो प्री इंस्टॉल्ड हैं। इसमें 200 mm का VGA मीन ग्राफिक्स कार्ड 200 mm आप लगा सकते हैं और ये केसिंग जो है वो इंतहाई खूबसूरत और डिसेंट लुक प्रोवाइड करती है। इसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि इसमें ASUS Aura Sync, Gigabyte ARGB फ्यूजन और MSI मिस्टिक लाइट सपोर्टेड है। बिकॉज इसके जो ये फैंस हैं ये ARGB फैंस हैं, एड्रेसेबल फैंस हैं, जिनको आप अपने मदरबोर्ड के साथ सिंक्रोनाइज़ कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से चलते हैं अपनी अनबॉक्सिंग की तरफ और देखते हैं कि ये रियल में अंदर से कैसी लगती है। सबसे पहले वी आर ग्रेटेड विद दिस बुकलेट फ्रॉम द थंडर आर्मर वाइट। वाह, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त और ब्यूटीफुल केस है। चलिए जल्दी से इसको बाहर निकाल के देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। तो ये जी इंतहाई खूबसूरत थंडर थोर वाइट और इसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए बहुत ज़बरदस्त एक फ़िल्टर मौजूद है। डस्ट फिल्टर भी है प्लस ये वेंटिलेशन के लिए भी है और वाइट कलर के अंदर ये बहुत डिसेंट और ख़ूबसूरत लग रही है। ये इसका फ्रंट मैश आप देख सकते हैं जिसके ऊपर 3 ARGB फैंस ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं जी। तो ये है थंडर थोर वाइट की एक्चुअल लुक जो देखने में इंतहाई डिसेंट और ख़ूबसूरत है। और इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि इसका जो ग्लास पैनल है वो राइट साइड पे है और इसके अंदर ARGB हब, हम आपको अंदर से इसको चेक करवाते हैं। ARGB हब मौजूद है, यहाँ पे USB की सपोर्ट मौजूद है, ऑडियो जैक्स मौजूद हैं और ये जो जाली है इसके अंदर वेंटिलेशन के लिए, क्रॉस वेंटिलेशन के लिए ये बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पे लिक्विड कूलर भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं 240L। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसकी ऊपर वाली ग्रिल जो है वो उतारी जाए तो एक्चुअली आपका मदरबोर्ड जो है वो इस साइड पे लगेगा। आम केसिंग्स के अंदर ये होता है कि आमतौर पे यहाँ पे मदरबोर्ड्स की स्लॉट आती हैं आम केसिंग के अंदर पावर सप्लाई के ऊपर, जबकि यहाँ पे मदरबोर्ड जो है वो अपसाइड डाउन लगेगा, 90 डिग्री एंगल पे इन्वर्टेड होगा, तो वहाँ पे ये मदरबोर्ड लगेगा। और इसके अलावा इसमें तमाम केबल मैनेजमेंट इंतहाई खूबसूरती से होगी और इसकी जो ग्राफिक्स कार्ड है वो इसके अंदर वर्टिकल GPU माउंट स्टोर जो है
वो जी वर्टिकल GPU माउंट ऑप्शन अवेलेबल है। दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं कि इसका ये साइड ग्लास पैनल उतारते हैं। इसके अंदर ये जो अप टू 10 फैंस, ये हब जो है वो ARGB हब है और ये अप टू 10 फैंस जो है वो सपोर्ट करती है। और ये मदरबोर्ड ATX फुल ATX मदरबोर्ड सपोर्ट करेगा। यहाँ पे ये हार्ड ड्राइव बेस है, ये आप देख सकते हैं हार्ड ड्राइव बेस है और यहाँ पे हार्ड ड्राइव जो है वो इंस्टॉल्ड होगी। यहाँ पे अगर आप दिखा सकें तो यहाँ पे ये जो है वो उसके लिए क्रॉस वेंटिलेशन के लिए, एयर की वेंटिलेशन के लिए ये नीचे जो जाली है इट प्लेज इट्स इम्पॉर्टेंट रोल। मोर ओवर ये पावर सप्लाई को भी काफ़ी ठंडा रखती है। फ्रंट पे यहाँ पे 3 ARGB फैंस जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये 3 ARGB फैंस हैं जो प्री इंस्टॉल्ड हैं और ये तीनों जो है वो इस केसिंग के साथ इंतहाई खूबसूरत लुक देते हैं। यहाँ पे ये USB 3 पोर्ट है, USB 3। ये इसकी बैक साइड लुक है जैसे कि आप देख सकते हैं। और ये इस साइड से ये देखने में ये केसिंग ऐसी लगेगी और ये वही इसका फ्रंट साइड है और ये इसका बैक साइड है। ये पावर सप्लाई लगेगी, TGC A333W इसका मॉडल है। तो दोस्तों ये था रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग थंडर थोर वाइट की। और हमारी वेबसाइट पे thegamingstore.pk पे ये केसिंग आपको ऑफिशियल रेट के ऊपर अवेल हो सकती है। और प्लीज़ काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारी हौसला अफजाई कीजिए। थैंक यू सो मच, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।